हेलो फ्रेंड्स, हमारे इस यूट्यूब चैनल हेल्थ की दुनिया को सब्सक्राइब करने के लिए अपनी स्क्रीन पे दिए गए इस रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पे जाकर क्लिक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक करें जिससे आपको हमारे इस चैनल की सारी नोटिफिकेशन मिल सके। हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ की दुनिया में आपका स्वागत है। दोस्तों, मौसम बदल गया है, सर्दी का मौसम आ गया है। इसके साथ ही शिशुओं में होने वाली बीमारियां भी ज़्यादा देखने को मिलती है। सबसे ज़्यादा जिसमें कॉमन है वह है शिशुओं को ठंड लगना या उनकी छाती से आवाज़ आना या उनके गले में या नाक में कफ का बनना या पसली का चलना। यह हर शिशु के लिए आम समस्या हो गई है। सभी माँ बाप को इसकी बहुत ज़्यादा परेशानी होती है जब भी सर्दियाँ शुरू होती हैं, खास करके जब मौसम बदलता है। तो आज हम आपको इस वीडियो में इसी चीज़ का एक रामबाण घरेलू उपचार बताने आए हैं जिसको आजमाकर आप अपने बच्चे को इससे छुटकारा दिला सकते हैं। इसको जानने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे इस चैनल के हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ नीचे सब्सक्राइब बटन पर जाकर उस पर क्लिक करें और हमारे इस यूट्यूब चैनल हेल्थ की दुनिया को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारे इस चैनल की आने वाली सारी अपडेट्स मिलती रहें और ये बिल्कुल फ्री है। तो आइए जानते हैं एक घरेलू नुस्खा, आसान सा घरेलू उपाय जिसको अपनाकर आप भी इन सर्दियों में अपने बच्चे को, अगर ठंड लग गई है, उसको जुकाम की शिकायत है, उससे आप उसको कैसे छुटकारा दिला सकते हैं। तो इसके लिए आपको केवल दो ही चीज़ों की ज़रूरत है, पानी और अजवाइन। अजवाइन जो हम खाने में यूज़ करते हैं, जो पाचन क्रिया के लिए बहुत अच्छी होती है, उसका एक काढ़ा बनाकर आप अपने बच्चे के लिए तैयार करें जिससे कि उसको जुकाम से राहत मिल सके, उसकी पसलियाँ चलना बंद हो सके। इसके लिए आप आधा कप पानी लीजिए, उसमें 10-12 दाने आपको अजवाइन के डालने हैं। इसको गैस पर धीमी आंच पर कुछ देर के लिए आप करने दें। जब ये काढ़ा बन जाए और बनकर आधा हो जाए तो गैस बंद करके इस पानी को एक पतले मुलायम कपड़े से इसको छान लीजिए ताकि अजवाइन के दाने और पानी अलग अलग हो सके। अब इस काढ़े को आपको अपने बच्चे को दिन में 2 बार देना है या फिर अगर ज़्यादा दिक्कत है तो आप रात को सोने से पहले अपने बच्चे को ये दें। ध्यान रखिए, इसको बिल्कुल ठंडा आपको अपने बच्चे को नहीं देना है। जब आप अपने बच्चे को दें तो ये हल्का गुनगुना होगा, तभी ज़्यादा असर करेगा। तो इस बात का भी विशेष ध्यान रखें कि ये जो काढ़ा हमने बताया है ये 6 महीने से छोटे बच्चों के लिए नहीं है। 6 महीने से अगर आपका बच्चा बड़ा है तो ही आप ये काढ़ा उसको दें। 6 महीने से छोटे बच्चे को भूल कर भी ये काढ़ा ना दें। 6 महीने से 1 साल तक के शिशु को आप इसकी आधी क्वांटिटी दें और अगर बच्चा 1 साल का हो चुका है तो आप आधा कप उसको एक बार में दे सकते। तो दोस्तों, यह एक आसान सा हमने आपको उपाय बताया है जो इसको बनाना भी बहुत आसान है और अजवाइन हर घर में पाई जाती है और इसीलिए आप अपने बच्चे की इस तकलीफ से उसको छुटकारा दिला सकते हैं। बस आप इस बात का ध्यान रखें कि जितनी क्वांटिटी बताई है उसी का ही आप इस्तेमाल करें। साथ ही साथ जो टाइम हमने आपको बताया है उसी तरह से आप अपने बच्चे को देंगे तो आपके बच्चे को अतिशीघ्र लाभ होगा। बहुत जल्दी ही उसके साथ छाती चलना बंद हो जाएगी। उसकी छाती से अगर आपको कोई आवाज़ आ रही है, जैसे घड़ घड़ की आवाज़ कई बार बच्चों की जुकाम के कारण उनकी छाती से, कफ के कारण उनकी छाती से आती है, उनको सांस लेने में तकलीफ होती है, वह भी जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएगी। अगर आप कुछ और पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे वह जानकारी ले सकते हैं। इस सर्दियों में अपना भी ख्याल रखें और अपने नन्हे शिशुओं का भी बहुत ख्याल रखें क्योंकि बच्चे को एक बार ठंड लग जाती है तो उसको बहुत ही तकलीफ का सामना करना पड़ता है। इसीलिए आप जितना हो सके उसको ढककर रखें, उसको घर के अंदर रखें तो ज़्यादा बेहतर होगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, इसको शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ की दुनिया को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।